हम लोग का गाड़ी इधर है, गाड़ी से इंजन उतर लिया, ठीक है। अभी काम चल रहा है गाड़ी में, इंजन और एक तो है टेंशन है, ठीक है। तो मेरे भाई लोग, वेलकम बैक टू माय न्यू अदर वीडियो। देखो भाई, आज का वीडियो में कुछ नया धमाकेदार होने वाला है। हाँ भाई, आज का वीडियो में कुछ खास नहीं है, फिर भी आज एंटो का रिपेयर करेंगे। क्या रिपेयर करेंगे? टाइमिंग इंजन का बहुत नॉइस कर रहा है, ठीक है। तो टाइमिंग चेन टेंशनर और जो 1/2 पिनियम का जो नाट रहता है वो बहुत लूज हो गया, उसका टाइट स्टार्ट करेंगे, ठीक है। चलो करता है, ठीक है। हम लोग का गाड़ी इधर है, गाड़ी से इंजन उतर लिया, ठीक है। अभी काम चल रहा है गाड़ी इंजन का, अभी काम करके दिखाता हूँ आप लोग को। तो भाई लोग, आप लोग का एंटोक में अगर ऐसा प्रॉब्लम होता है ना, ये टाइमिंग चेन वगैरह का, तो लगभग पकड़ लीजिए 1000 रुपये तक पकड़ लीजिए खर्चा होगा। लेकिन हम लोग के पास अभी है टाइमिंग चेन और एक तो है टेंशन है, ठीक है। आज फिलहाल यही दोनों फिटिंग करेंगे। और तो गाड़ी हम लोग का इधर खुला पड़ा हुआ है, ठीक है। 2 हमको माल चाहिए, तो 2 माल हम लोग के पास अवेलेबल नहीं है, तो हम लोग 2 मिनट में जाएंगे मार्केट जाएंगे, माल लेके आएंगे, उसके बाद फिटिंग करेंगे, ठीक है। हम लोग का फाइनली काम कंप्लीट हो गया। अभी साउंड देखो, साउंड अभी एकदम मक्खन हो गया, ठीक है। तो आज का वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में।